कब थोड़ा क्लियर नजर आए। ये जोड़ से हम चल जोर लगा, अभी चलाएगी। चल मादी है। नहीं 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 कुमारी छोड़ अभी चलाएगी। चल नहीं पकड़ो जी, हुक मारते थे। पास करो। ये देखें जी, माशाल्लाह। वाह, लाइव चाल के मजे। जाने दे भाई, थोड़ा सा और खींच। मेरे ख्याल में उठा लेना चाहिए। क्यों मैली भाई? उठा ले आप। ये देखें जी, जड़ी कसम। ये देखें जी, माशाल्लाह। अच्छे साइज का चैनल लग रहा है। ये देखो, पूरा डाल डाल। माशाल्लाह। वो देखें जी, इमरान भाई जा रहे हैं उधर। ये भाई अगट्ठी 2 चाले होगी माशाल्लाह। नहीं नारी है। मैंने शूट लिया था मैं। दो दाने एक साथ बोलो ना जी, मुझे जी बोले ना। माशाल्लाह फुल। डेट मेंशन करें जरा। 19 जनवरी 19 जनवरी 2022 जड़ी कास पॉइंट। ये देखें,
शाम भाई छिकू ले आए इधर। हाँ ये देखिए जी शाम भाई उस्ताद आकिब शिकारी के भाई, छोटे भाई। मैं अली छोटा भाई। ये देखिए जी माशाल्लाह। ओके उधर ही जा सकते। ये देखिए जी आपको मस्ती चेक करवाते हैं आज। फुल मछली भी फुल फॉर्म में बैठी हुई है। ये देखें, ये देखें इधर मछली फॉर्म में और इधर उस्ताद आकिब सर्दी में फॉर्म में। माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छे साइज का चाइना। माशाल्लाह माशाल्लाह जी। वो देखें जी वो शाम भाई छिकू डालते हुए। और ये माशाल्लाह बिल्कुल फ्रेश दाने हैं जी, बिल्कुल फ्रेश। वो देखें जी वो शाम सामने कर रहा माशाल्लाह माशाल्लाह। ओ जा नजदीक माशाल्लाह सही पीस है। माशाल्लाह ये चेक करें जी इमरान को बहुत ही अच्छे साइज का चाइना। ये देखें जी जाओ वो बुआई। और ये देखें जी उस्ताद आकिब ये देखें जी माशाल्लाह। ये है जी इनका मस्ती रूम। माशाल्लाह जी बहुत ही लॉन्ग कास्टिंग की गेम है जी। लोराडा बहुत दूर मारते हैं, उन्हीं से जार होती है। फ्रेश आए नहीं इमरान भाई। और ये भी बताएं जो पास बैठते हैं वो भी थ्रो वाले जो हैं वो अच्छा स्कोर कर सकते हैं, शिकार कर सकते हैं। थ्रो के बिना इधर शिकार नहीं डेट होता। एक बार फिर मेंशन कर दें। 19 जनवरी 2022 जड़ीकास पॉइंट। शाम एक बार कंफर्म चक्कू डालना है, ठीक है। इसके में आता चाव से एकदम चालना। मैं आपको ना जाऊँ भाई इमरान ना अपने शाम को ये ना कबूतर पाड़ी है जी, ना बोटिंग क्लब है।
ये है हमारा जड़िकास पॉइंट। खले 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 वेट वेट। ये चल माशाल्लाह माशाल्लाह, बोले राम राम। मार गया था। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह जी, ये चेक करें जी। ज़बरदस्त। ये 6-7 किलो के जी के लगभग पीस है ये, माशाल्लाह बहुत ही ये चेक शानदार। करें।